इंसानी जिस्म में चंद ऑर्गन्स ऐसे पाए जाते हैं जो हमारी पूरी बॉडी को कंट्रोल करते हैं, जैसे दिल, दिमाग, फेफड़े और किडनीज वगैरह। और हमारी बॉडी में कुछ चीजें कुदरती ऐसी पाई जाती हैं जिन्हें अगर रोका जाए या रोकने की कोशिश की जाए तो इससे इंसान की जान भी जा सकती है। जैसे अगर बात की जाए स्नीज की, जिसे हम अपनी जुबान में छींक भी कहते हैं। इसका आना कुछ लोग अच्छा नहीं समझते। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि छींक आने से हमारी बॉडी पर क्या असर पड़ता है। नॉर्मली जब भी हमें छींक आती है तो हमारे आसपास के बैठे लोग ब्लेसिंग के तौर पर एक वर्ड बोलते हैं कि खुदा तुम्हें सलामत रखे। और इस दुआ में एक साइंटिफिक रीजन भी है। रिसर्च के जरिए इस बात का पता चला है कि छींक आने से हमारी दिल की धड़कन कुछ मिली सेकंड के लिए रुक जाती है, अगर इससे हमारी हेल्थ को किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ता। और बात अगर की जाए उन लोगों की जो छींक आने पर अपने नाक को दबाते हैं और इसके प्रेशर को रोकते हैं, इससे उनकी दिमाग की नसें फट सकती हैं और इनकी फौरन डेथ भी हो सकती है। इसलिए हम अपनी बॉडी में होने वाली चीजों को चाह कर भी बदल नहीं सकते।